Hyderabad, look who I'm with. Nagarjuna sir, how's your heartbeat right now? Oh, heartbeat is great. And I love your headgear. It's fantastic. All right. So what is the atmosphere in the team right now? How's everyone feeling? How's everybody feeling? I think it's a tough score there, and they should get it. We got a good lineup, and I think they should get it. And how do you feel when you see your son playing? What are the emotions in your heart? Pretty stressed out. Yeah. But it's a game. It's a game. So yeah, he enjoys the game, so I enjoy him playing the game. So who do you think are like the star players of Telugu Warriors? All 11 of them, plus the 12th guy too. Yeah, all of them. Would you want to play? We would love to see you play. We're going to do that right now in a bit. Sure, if they think those guys are going to lose, they should send me in as 11th batsman. I'm sure I can get it. Ooh, super. I definitely agree to that. I think it's time we do the Carbon Kamal catch. Right. So hit the ball hard. Let's see if they hit them. Uh-oh, no. Sorry. No ways. We give you one more chance. Let's see if they catch it. Oh, nice, lovely. And we have some kids here as well. Are you guys cricket fans? Yes. Yes? Which team are you supporting? Got them? Telugu Warriors. What about you boys? Which team are you guys supporting? Telugu Warriors. Loudly. Telugu Warriors. Telugu Warriors. Oh my God, so much support for Telugu Warriors. All the very best. I would want you to say something out to the crowd. Hello, Hyderabad. Bagunara. Evaru gelustunaru ivala? Right. Thank you very much. I think Hyderabad has got everything that they wanted. Telugu Warriors has all the luck that they have, and so does Karnataka. Let's go back and watch the game. Thank you. Warriors की टीम को 208 रन, ये है इक्वेशन 120 गेंदों में, तो अब आसान नहीं पर नामुमकिन भी नहीं. अगर बैटिंग विकेट है, अगर आप संभल के खेलेंगे, विकेट हाथ में रखेंगे, तो ये टारगेट अचीवेबल है. और बड़े बड़े स्कोर हमने देखा है चेज होते हुए. अब तो ऐसा लगता है 10 रन प्रति ओवर T20 में ज्यादा नहीं है, पर जैसे हम चर्चा कर रहे थे अतुल की विकेट हाथ में रखना, ये एक बहुत बड़ी चीज रहती है. कैसे इनिंग को आप पेस करते हैं, वो अहम है. देखिए, एक समय था जब हम वनडे क्रिकेट खेलते थे. इसके बारे में बात करेंगे. पहली गेंद सीधा हाथ में. खराब गेंद थी, रोम दिया पर गैप में नहीं मार पाया. और मैं ये कह रहा था कि एक समय ऐसा आया था कि वनडे क्रिकेट में जब आपका आस्किंग रन रेट 6 या 7 पहुंच जाता था, तो उसके बाद कहते थे कि ये रन अब बनेंगे नहीं, तो उस मैच को कई बार कहते छोड़ दिया जाए. और अब आपने सही कहा कि 10 रन भी जो है, जो मेंटालिटी है प्लेयर्स की, दे थिंक दैट 10-11 रन्स इज पार फॉर द कोर्स एंड इट्स गेटेबल रन्स. But some tense faces, they know that they're up against it. You know, पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने स्कोर बोर्ड पे लगा दिया है और आपको बनाना है. बातें बहुत करनी होती हैं. You can talk a good game, but you got to play a decent game as well. This was a miss hit. They've cleverly kept a long off because they know that the players will be going over the top. जी हाँ, बिल्कुल सही कहा. और ये सुदीप की अच्छी कप्तानी, अच्छी सोच है, क्योंकि वो खुद बैटिंग करने के लिए आए थे, जानते हैं अच्छी विकेट है. और ये कह रहे हैं कि फील्डर का थोड़ा आगे आइए, आपको थोड़ा सा 4 या 5 कदम आगे आना चाहिए था और प्रयास करना चाहिए था. ये अग्रेसिव कप्तान है, आक्रामक कप्तान है सुदीप, इन्वॉल्व रहते हैं. और ये देखिए जिसका शॉट लगाया, टाइमिंग सही नहीं, पर फील्डर बिल्कुल बाउंड्री पे थे और थोड़ा लेट स्टार्ट लिया. और वही सुदीप कह रहे थे, थोड़ा सा आप जल्दी स्टार्ट लीजिए, थोड़ा अंदर भी आइए. Sachin is again playing with the runner. Yesterday he had some problem. It's been a lingering problem with him. Still upper tiers are empty. Yesterday it was chock-a-block. And I think by the evening time everybody comes back. Sunday afternoon must be having a siesta. Now they're back out. And they will be supporting their team for this humongous run chase. मौसम भी बहुत बढ़िया है, ना गर्मी है और हल्की हल्की शाम को हवा चलती है, जो बहुत बढ़िया मौसम खेलने का भी और देखने का भी.
जी हाँ, और अभी तक लाइट्स का प्रयोग नहीं हुआ है क्योंकि जो रोशनी है वैसे ही बढ़िया है। 2:30 बजे मुकाबला शुरू हुआ है आज दोपहर को, तो आज बड़ा मैच है ये, पर अभी तक लाइट्स का प्रयोग नहीं। और बड़ा दिलचस्प है कि लगातार थोड़ा वक्त ले रहे हैं सुदीप, एक एक फील्डर को सेट कर रहे हैं। अब ध्रुव शर्मा जो कि शॉट फाइन लेग पे हैं, उनको पहले कह रहे थे थोड़ा सा वाइड जाइए, और एक एक चीज बिल्कुल देख रहे हैं, तो जल्दबाजी नहीं कर रहे। सचिन जोशी अब स्ट्राइक पे आए हैं। बढ़िया गेंद, बढ़िया लाइन, बहुत ही जबरदस्त लाइन यहां पे ऑस्टम के बाहर। कार्तिक ने, जिन्होंने बैटिंग भी करी और अच्छा कार्य कर रहे थे, विकेट को जानते हैं, और ये बाएं हाथ के बैट्समैन के लिए अच्छी लाइन है ऑस्टम के बाहर। देखिए सीम पोजीशन, अतुल आप तो गेंदबाज रहे हैं, ऐसी सीम पोजीशन करेंगे तो गेंद थोड़ा हरकत भी करती है। Yeah, that's the key. I think is the hardest bit to keep the seam upright. If you can do that consistently, then obviously you will trouble the batsman. Oh, फिर से, पर देखिए किस तरह से पेस है पिच में के, और बैट भी आजकल इतने मोटे हैं कि एजेस जो है मिडिल से ज्यादा स्ट्रांग है। जी हाँ, हम बात ही कर रहे थे बल्ज की, बैट की जो बल्ज है, कई बार जब वहां पे गेंद लगती है तो देखिए कैसे उड़ी, मतलब कैसे उड़ान भरी। पॉइंट का खिलाड़ी था पर उसके ऊपर जाती हुई और भाग्यशाली रहे, उनको लगा विकेट मिल गई है। इनकी प्रतिक्रिया देखिए, पर गेंद लगभग डीप पॉइंट की दिशा में जाती हुई भाग्यशाली रहे सचिन जोशी, और उस रन के साथ अपना खाता भी खोला। अब ये है बैटिंग लाइनअप, अगर आप देखिए प्रिंस, सचिन जोशी सलामी बैटिंग करने के लिए आए, फिर कप्तान अखिल, फिर नंद किशोर भी अच्छी फॉर्म में नजर आए। सुधीर बाबू, उन्होंने पिछले साल जबरदस्त बल्लेबाजी की थी। रघु, सम्राट, अश्विन ने कल अहम रन बनाए थे तेलुगु वॉरियर्स के लिए। तरुण, आदर्श और साई तेज, तो बैटिंग में गहराई है। फिर से जो खिलाड़ी लॉन्ग ऑफ पे है वो प्ले में आता हुआ, तो ये अच्छी सोच है कि खिलाड़ी शुरू से ही आपने लॉन्ग ऑफ में रखा है। विकेट अच्छी है, सपाट है, तो वहां पे काफी रन्स भी जाएंगे। वेंकटेश बैठे हुए हैं, एक लेजेंड, बड़ा नाम नागार्जुन भी, और एक क्रिकेट के लेजेंड भी तेलुगु वॉरियर्स के डगआउट में दिलीप वेंसारकर, जिन्होंने बैट्समैन को काफी कुछ बताया होगा कैसे आगे बढ़ना है और क्या करना है इस परिस्थिति में। पर अगर आप सीसीएल सुपर फैन हैं, जल्द से जल्द कॉल करिए 533599 पे, और 1 लाख रुपए आप जीत सकते हैं आज ही। जी हाँ, नकद, बेहतरीन मौका है। इस बार उठा के खेला है ऑफ साइड पे, और क्या प्रहार, 6 रन। अंतिम गेंद पहले ओवर की, 6 रन आते हुए 9 बिना किसी नुकसान के।